ਆਤਮਾ ਦੀ ਕਲਿਆਣਤਾ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਗਾਇਨ ਕਰਨਾ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਾਏ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਛੜੀ ਹੋਈ ਆਤਮਾ ਨੂੰ। ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਵੀ ਦੱਸੇ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੋ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਦੇਣ ਹੈ। ਜੋ ਜੀਵਨ ਹੈ, ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਅੰਤ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਦੋਂ ਅੰਤ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਅੰਤ ਦਾ ਪਤਾ ਸਿਰਫ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮਰਨ ਲਿਖਾਏ ਮੰਡਲ ਮੈਂ ਆਏ, ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮੱਥੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਲਿਖ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਨੇ ਇੰਨੇ ਸਵਾਸ ਲੈਣੇ ਹਨ। ਸਵਾਸ ਵੀ ਗਿਣ ਕੇ ਉਸ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਸਵਾਸਾਂ ਦੀ ਪੂੰਜੀ ਜੋ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵੀ ਸਵਾਸ ਨਾ ਵੱਧ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਘੱਟ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਹਮ ਆਦਮੀ ਹਾਂ ਇੱਕਦਮੀ, ਇੱਕਦਮ ਆਇਆ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਸਵਾਸ ਹੈ, ਜੇ ਦਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਫਿਰ ਮ੍ਰਿਤੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਸਵਾਸਾਂ ਦੀ ਪੂੰਜੀ ਜੋ ਗਿਣ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਭੋਗ ਕੇ ਫਿਰ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਇਨਸਾਨ ਸਮਝਦਾ ਨਹੀਂ। ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਆਏ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ, ਨਾਮ ਜਪੋ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੋ, ਬਾਣੀ 'ਤੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਫਿਰ ਹੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਡੀ ਸਫਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਉਸ ਮਹਾਨ ਆਤਮਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਵਿਛੜ ਗਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਸਰਦਾਰਨੀ ਸੁਰਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ ਗੌਰੀ, ਉਹ MA ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਸਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਜਦੋਂ ਗੌਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਈ ਅਤੇ ਗੌਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਦੇ ਵਿਦਵਾਨ ਹਨ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪੌੜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹਾਉਣਾ, ਉੱਪਰ ਚੜ੍ਹਾਉਣਾ, ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਲਾਉਣਾ ਅਤੇ ਇਸਤਰੀ ਦਾ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਸਰਦਾਰਨੀ ਸੁਰਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ ਗੌਰੀ ਦਾ ਵੀ ਇਹੋ ਹੀ ਯੋਗਦਾਨ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਧਰਮ ਦੇ ਪਾਸੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਰਦਾਰਨੀ ਸੁਰਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ ਉਹ ਹੀ ਹੋਏ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲੜ ਲਾਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਨਕ ਸਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਇਆ। ਸੋ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੇ ਸਫ਼ਰ ਮੇਂ ਰਾਹੀ ਮਿਲਤੇ ਹੈ ਵਿਛੜਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਜਦੋਂ ਸਫ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਪਾਂ ਗੱਡੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਬੱਸ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਕਈ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹਨ, ਫਿਰ ਵਿਛੜ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇਹੋ ਹੀ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਆਧਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਘਰ ਦੀ ਪਤਨੀ ਜੋੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਹੁਕਮ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਦੇਣਾ। ਔਰ ਪਿੱਛੋਂ ਸਰਦਾਰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਗੌਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੌਸਲਾ ਬਖਸ਼ਣਾ, ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਬਖਸ਼ਣਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਸਦਮਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਮਾਣਾ ਹੌਸਲਾ ਦੇਣ ਅਤੇ ਬਲ ਬੁੱਧੀ ਬਖਸ਼ਣ, ਤਾਂ ਕਿ ਹੌਸਲਾ ਰੱਖਣ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਿੰਘ ਸਭਾ ਵੱਲੋਂ, ਸਾਰੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਅਫਸੋਸ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੀਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਬੈਠੇ ਸਨ, ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਸਨ, ਬਾਕੀ ਮੈਂਬਰ ਵੀ ਆਏ ਹੋਏ ਹਨ। ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਿਮਾ ਦਾ ਜਾਚਕ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ।
शोक सभा में उपस्थित सभी माताएं बहनें एवं शोकाकुल परिवार, गौरी परिवार एवं सज्जन, इस परमात्मा के धाम में सभी उपस्थित, आज वो लक्ष्य है कि श्रीमती सुरेंद्र कौर जी अपने जीवन के मूल वर्ष को पूर्ण करके और उस परमात्मा के धाम के लिए प्रस्थान कर गई। आया है सो जाएगा राजा रंक फकीर, एक सिंहासन चढ़ चला एक बंधा जंजीर। संसार में जन्म है तो मृत्यु उसके साथ बैठी हुई है, लेकिन सबसे बड़ी चीज है कि मनुष्य का जन्म प्राप्त। 84 लाख योनियों में पुनरपि जननम पुनरपि मरणम जननी जठरे सहनम। बार बार जन्म और मृत्यु के चक्कर में जीव नाना प्रकार के योनियों को प्राप्त करता है। उस परमात्मा से, उस रब्द से, उस गुरु से प्रार्थना करता है कि प्रभु मुझे एक बार उस योनि की प्राप्ति हो जाए जिससे जन्म और मृत्यु से हम परे हो जाएं। वो योनि है मनुष्य का योनि। मानुषो दुर्लभो देही नाम क्षण भंगुरा। मनुष्य जन्म प्राप्त करना बहुत मुश्किल है, लेकिन यदि मिल गया तो मिलने के बाद में हमें जीवन में क्या करना है। संसार में आए हैं तो हम कर्म करने के लिए, खाना पीना सोना संसार में तो सभी जीव करते हैं, लेकिन मनुष्य जन्म केवल इसलिए मिला कि इस जन्म और मृत्यु के से छुटकारा प्राप्त करने के लिए। और वो कहाँ है? इस गुरु के चरणों के धाम में है, उस परमात्मा के नाम में है। तो आज जिसकी अनुपस्थिति में सारा प्रांगण आज शोक संतप्त है, आज वह देवी संसार में तो नहीं है, लेकिन आत्मा अजर है, अमर है, अविनाशी है। इस संसार से गया क्या? शरीर गई, जो पंच भौतिक शरीर है। उस देवी का नाम, उनका गुण, उनका विचार इस संसार में समर्पण कर गई, और आज वही समर्पण के वजह से यह प्रांगण पूरा भरा हुआ है। कबीरा, जब हम पैदा हुए जग हंसा हम रोए। कबीर जी ने कहा कि जब हम संसार में आए तो मैं बहुत छोटे से परिवार में जन्म मेरा हुआ, लेकिन सब देख करके हंस रहे थे, लेकिन ऐसी करनी कर चले कि जग आज बैठा सब एक आंख लगा करके उस दिव्य देवी की तरफ एकात्मक होकर के ध्यान मग्न है, और वो बैठी सबको एक समाज में अपना एक नाम के रूप में शिक्षा दे रही है कि संसार में आए थे तो जाना सबको है, लेकिन ऐसा कुछ करके चलें कि आज हमारे जैसे बैठ के सभी लोग हंसे। आयु का कोई प्रमाण नहीं है, संसार में कोई प्रमाण नहीं है। मनुष्य का जीवन तो बिल्कुल क्षणभंगुर है। प्रारब्ध जब तक कि संसार में जीव का है तब तक कि संसार में है, लेकिन छोटी सी उम्र में, छोटे से समय में, मानसो दुर्लभो देही नाम छपड़ा, बिल्कुल छोटा सा मनुष्य का शरीर है। कितना? एक श्वास बाहर आया, अंदर प्रवेश करेगा कि नहीं, लेकिन जो श्वास में मिला हुआ है, प्रारब्ध मिला हुआ है, उसको हम सजो लें, संवार लें और नेक काम में लगा लें। तो सुंदर कौर जी कहाँ रह रहे हैं? फॉरेन कंट्री दुबई में। अभी हमारे सब विद्वानगण लोग कह रहे थे कि उन्होंने, शास्त्र में लिखा गया है कि 10 अंश जीव को अपने मूल्य कमाई का
धर्म के रास्ते पे लगाना चाहिए, लेकिन उन्होंने उसकी कोई गिनती नहीं है कि उन्होंने अपने जीवन का कितना आज इस परमात्मा के धाम में अपना पूरा लोक घर बनाने के लिए, रहने के लिए स्थान नहीं प्राप्त करते हैं। उन्होंने इतना धर्म किया कि जन्म जन्मांतर तक वो संतान पैदा कर दिए, वो स्थान की आज उनका नाम आदि और अंत तक जब तक संसार में सृष्टि रहेगी तब तक उनका नाम अजय और अमर रहेगा। मनुष्य जन्म प्राप्त करने का लक्ष्य जो था उन्होंने प्राप्त कर लिया। और सबसे बड़ी चीज है कि कलयुग केवल नाम यधारा, सुमिर सुमिर नर उतरे ही पारा। उस परमात्मा के उस गुरु का नाम, उस रब का नाम, वो अहिरनिश एक धर्मनिष्ठ होते हुए धर्मात्मा की तरह, एक संत की तरह गृहस्थ में रहते हुए उन्होंने अपने जीवन को एक संत की तरह उस परमात्मा के चरणों में समर्पण किया। आस्थावान धर्मात्मा हमारे सनातन धर्म मंदिर लक्ष्मी नारायण आपके इसी सोसाइटी में है। आज हमारे सभा के सभी प्रधान परविंदर पाल चोपड़ा जी एवं समस्त कार्यकारिणी सदस्य इतना दुखद समाचार सुनने के बाद में हतप्रभ हो गए। आज उनको आना था लेकिन कुछ उनका पहले से समय फिक्स था बाहर जाने का, तो कहीं बाहर चले गए। तो उनके शोक इस देवी के लिए परमात्मा से प्रार्थना है कि उनको इस देवी को परमात्मा श्री अपने चरणों में स्थान दें। और नाम व्यक्ति का संसार में सब कुछ चला जाता है, नाम रह जाता है, और वह नाम एक मनुष्य शरीर प्राप्त करने का जो दायित्व तो था, जो तत्व था, वो इस देवी ने स्थापित कर लिया। मनुष्य जीवन बहुत मुश्किल है, मानुष्य जन्म अनमोल है, और यदि मिल गया तो इसको सुधार कर लिया जाए। और सुधार करने का है कि यह कर्म भूमि है, मृत्यु लोक कर्म भूमि है, ये मृत्यु लोक है। भगवान गीता में कहे हैं कि कर्मण्येवा अधिकारेश्च मा फलेश्च कदाचिनम्। हे अर्जुन, तुम कर्म करो और कर्म करके तुम हमारे शरण में आ जाओ। शरण में आने के बाद में अनन्याश्चिन्तयन्तो मा ये जना परिपास्ते तेषां नित्याभ्युतानां योगक्षेमं वायाम्यं। जब तुम कर्मनिष्ठ हो जाओगे और कर्म करके जब तुम हमारे चरणों में आ जाओगे तो तुम्हारा हानि लाभ जीवन मरण जस अपजस सब कुछ मैं ग्रहण कर लूंगा, तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है। आज उनके पति, उनके पुत्र, उनकी पुत्रवधु, उनकी पत्नी आज उनका स्थान तो पूरा नहीं कर सकते हैं, लेकिन परमात्मा उनके साथ में है और उनको इस जन्म और मृत्यु से अपने चरणों में स्थान दे करके और मुक्त करे। और इस परिवार के ऊपर हमारे सामने इसी सामने दानिया जी रहते हैं, उनकी इतनी प्रशंसा करते थे सुंदर कौर जी का कि बड़ी अच्छी नेक महिला थी जो हर व्यक्ति से मिलनसार सब कुछ एक धनवान होते हुए सब कुछ बाहर रहते हुए कौन किसको पूछता है, लेकिन आती थे तो एक अपनी एक सहेली की तरह सबसे मिलना, सबसे बात करना, मित्रवत्व। आज उनको भी बड़ा दुख है, इस परिवार के लोग। गुरु नानक साहब ने कहा अपने दोनों शिष्यों से कि अच्छे लोगों की हर जगह आवश्यकता है, तो अच्छे लोग उजड़ते जाएं और जो कूर लोग हैं वो वहीं स्थापित रहें। तो अच्छे की हर जगह जरूरत है, तो यहाँ वो उन्होंने इतना अच्छाई करके और उस स्थान पे भी वहाँ उनको शिक्षा देना है लोगों को। आज परमात्मा उनको अपने श्री चरणों में इसीलिए स्थान दिया और उनको इस जन्म और इस परिवार को, गौरी परिवार को, इस दुखद घटना को सहन शक्ति प्रदान करे और ये सदा इस परमात्मा के प्रति अनुरागी बने रहें। यही हमारा अंतिम श्रद्धांजलि है।